नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको सेंट्रोजिंग का टेपिट सेट करने की विधि बताऊंगा। आप इस ट्रिक से आप आसानी से 4 सिलेंडर गाड़ी की कोई सी भी टेपिट सेट कर सकते हो। 4 सिलेंडर गाड़ी की जो मैं तरीका बता रहा हूँ वो जेन्युइन है। आप इसको ट्राई करके देखिए, यानी कि ये बेस्ट तरीका है और इसी तरीके से आप टेपिट सेट कर सकते हो। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में एंड तक। साइंट्रोजिंग का टेपिट टेपिट मिलाना बताएंगे। तो जो इनटेक है वो 12 नंबर रहता है, वो 16 10 नंबर। और जो एग्जॉस्ट है वो 12 नंबर रहता है। तो हम फिलर गेज की सहायता से मिला सकते हैं। और इसका क्या प्रोसेस रहेगा वो मैं आपको बता रहा हूं। जो टाइमिंग पे रहता है पहले राउंड पे, वो एग्जॉस्ट जो इनटेक रहता है, इनटेक के दो वाल, 1 नंबर और 2 नंबर वाले दोनों पिस्टन को इनटेक वाले मार मिलेंगे। और एग्जॉस्ट का 1 नंबर और 3 नंबर, 1 नंबर और 3 नंबर एग्जॉस्ट का। और इनटेक का 1 नंबर और 2 नंबर। और हम दूसरा राउंड लेंगे, पिस्टन दोबारा टॉप पे आएगा तो हमारी कैम घूम जाएगी, तो हमारी ये दोनों आ जाएंगे। तो 3 नंबर और 4 नंबर इनटेक और एग्जॉस्ट का, 4 नंबर और 2 नंबर, 4 नंबर और 2 नंबर। इस प्रकार से हम टेपिट मिला सकते हैं दोस्तों। तो जो मैंने फॉर्मूला बताया वो आप आराम से देख के कर सकते हो। तो ये हमने इसको घुमा रखा है। तो ये देखो, हमारा ये बिल्कुल ओके है। ये दो, ये ऐसे ऐसे फ्री रहना चाहिए। ये ऐसे क्या है, फ्री होना चाहिए। ये दोनों, ये हमारा फिलहाल 1 नंबर वाला, 1 नंबर फिल्टन हो गया। अब 2 नंबर का, 2 नंबर के हो गए, ये 2 नंबर के, ये बिल्कुल ओके है। और 3 नंबर का ये आता है, ये 12 नंबर का रहता है। तो ये 3 नंबर का हमारा टाइट है, इसको हम लूज कर लेंगे, ठीक है। 10 नंबर की उससे। तो आप इस प्रकार से आप मिला सकते हो। तो दूसरे राउंड में ये दोनों हो जाएंगे, और ये हो जाएगा, और ये हो जाएगा 2 नंबर बाद, ठीक है दोस्तों। दूसरे राउंड ये हो जाएगा। तो दूसरा राउंड लेते कैसे हैं वो आपको मैं बताता हूँ। यहाँ से सिर्फ इसको इसको घुमाओगे, टाइमिंग को घुमाओगे, तो दूसरा जो दोबारा पिस्टन टॉप पे आता है उस टाइम पे हो जाता है।